एक साफ तालाब में एक समझदार मछली रहती थी। उसे खाना बनाना बहुत पसंद था। वह पानी में उगने वाले शैवाल, कमल की डंडी और छोटे छोटे जल फल इकट्ठा करती, फिर अपनी पानी की रसोई में स्वादिष्ट खाना बनाती। रोज वह बाकी मछलियों, कछुओं और मेंढकों को बुलाकर सबको प्यार से खिलाती। तालाब के सभी जीव खुश रहते और कहते, मिल बांटकर खाने से खुशी बढ़ती है। सीख, सेवा और प्यार से सबका दिल जीता जा सकता है।